wellness show sponsored by Heart UK, the cholesterol charity. A tidy room has never been your forte, has it, Emma? Socks on in bed, Pete? You want to stay a bachelor all your life? Between you and me, Tom, it's not the shirt that shrunk. You're all far from perfect. But that's just what they like about you. If you don't like your imperfections, someone else will. Match. Join free today. Whatever you're doing, there's always time to play with your friends. At mechabingo.com, you can even win when you lose in our win-win games, with your money refunded as a bonus to use again another time. Mecha Bingo. Come and play at our house. And remember, keep it fun. So I get this mega-mungus gas bill, and I think if only there was some fantastic website where you can check out every single supplier, all the cool deals. Be fantastic. Where they make it a doddle to switch without any rigmarole. No rigmarole. Fantastic. Go compare. You'll be amazed what you could save by going there. Yes, you know you ought to save on your hot water. Nothing quite compares to Go Compare. Special occasions should be celebrated, but for Tim they mean heartburn, and for his twin Tom they mean indigestion. So they use Gaviscon Double Action. It gets to work instantly, forming a protective barrier. So Tim and Tom can get fast relief from heartburn and indigestion, but not always from each other. Gaviscon Double Action. Rooms come in all sorts of shapes and sizes. With five times more fragrance control, the new Airwick scented oil warmer lets you dial up or down to fill massive minimalist rooms, small secret rooms, and even tall rooms you climb to. You get the perfect amount of fragrance, no matter the size of the home, no matter the size of the room. Airwick, home is in the air. Nurofen Express starts getting to work in just 10 minutes. Nurofen has a unique formulation that targets headaches fast. Lower your cholesterol with the natural power of added plant sterols. In Flora Proactive. 2016, where the ruler of the year is Venus. 9 planets, 12 signs, 27 constellations. What will this bring for you in the coming year? What kind of contentment, feeling good factor will you achieve in 2016? Will you be able to achieve your dreams, desires, ambitions? If these are your questions, then participate in my program, Jyotish Shastra, live every Sunday on Venus TV. 15 चीजों के चारों ओर घूमते हैं, जर, जोरू, जोरू और जमीन और जमीन. लेकिन ये अपना ही किडनैप करवाना कुछ समझ में नहीं आया. और इमरजेंसी में हमारा कोड वर्ड अनजान. फिर वो गाना हिट हो गया, एक हिट. सॉरी नहीं बोलूंगा क्योंकि मैं बहुत गुस्से में हूँ. मिश्रिया, आपकी उम्र छोटी है और चाहत बड़ी. और चश्मदीद गवाह भी. कल रात फेमस क्रिमिनल लॉयर आदित्य मल्होत्रा की कार को तूने ठोका. आप किसी के मर्डर के बारे में प्लान करने की सोच रहे थे वकील. मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात कहनी है. मेरी बजाय अगर तुम अपनी बीवी पे ध्यान दो तो शायद उसकी जान बच जाए. Don't forget to watch tonight's movie at 9 p.m. The Wellness Show, sponsored by Heart UK, the cholesterol charity. वेलकम बैक टू द वेलनेस शो. जी हाँ, बात हो रही है आज डायबिटीज़ की और उससे क्या रिलेशनशिप है हार्ट प्रॉब्लम्स का. और अगर आपको याद हो और अगर आप ये प्रोग्राम देखते रहे हो बहुत पहले से तो आपको मालूम होगा कि हमने आपको आपकी मुलाकात करवाई थी कुछ केस स्टडी से, कुछ लोगों से जिनको अपने लाइफस्टाइल को चेंज करने की ज़रूरत थी और जिन्होंने जो है वो काफ़ी जिनका वेट का प्रॉब्लम था या उनके जो इनहेरिटेंस में जो था ये कि डायबिटीज़ भी थी, हार्ट का प्रॉब्लम था. तो वो आपने देखा कि
किस तरह उन्होंने इम्प्रूव किया था, लेकिन आज हम जिनके घर आपको लेकर जा रहे हैं उनको जब डायबिटीज़ का जब उनको डायग्नोज हुई उनको, तो उन्होंने किस तरीके से 360 डिग्री अपने आप को जो है वो चेंज किया, आइए वो हम मिलकर देखते हैं। मेरे को जब डायबिटीज़ का पता चला तो ऐसा नहीं था कि मेरे को शॉक लग गया, क्योंकि सिम्टम्स थे, पता था कि क्या हो रहा है, क्योंकि मैंने सुना था सब ये डायबिटीज़ के सिम्टम्स होते हैं, यू नो, टॉयलेट से जाना है, बहुत पानी पीते हैं, ओवरवेट था, तो इसके सिम्टम्स तो थे मेरे को। तो जब रिज़ल्ट पता लगे तो ऐसा नहीं था कि यू नो मेरे को क्यों हुई है और किसी को क्यों नहीं, ऐसा मैंने कभी नहीं फील किया। आई फेल्ट यस इट्स देयर एंड आई एम गोइंग टू लिव विद इट। थोड़ी परेशानी हुई है, पर मैनू शक सीगा पहला कि इन्हों डायबिटीज हैगी है, बिकॉज रात में रोज़ उठ के टॉयलेट जाते होंगे सके, देखते असी जाना तो पानी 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 पब के भी जाना तो कहना पानी पानी मैं पानी पीना है पानी पीना है, और बीयर भी पी लैनी नाल पानी भी पी लैना। जो मैं पता लगे ना कि डायबिटिक हैगे ने, आई वॉज रिली उठ के एक गलों का ठीक हैगा कि पता लग गया कि तकलीफ की हैगी है। फैमिली में और कोई नहीं वेजिटेरियन, आई एम द ओनली वेजिटेरियन इन द होल फैमिली एंड फ्रेंड्स, यू सी दे ऑल, आई एम प्रोबब्ली द ओनली वन हु डजंट इवन टेक अल्कोहल। मे बी इट्स गुड फॉर पीपल, आई एम नॉट सेइंग दैट इज बैड मीट, इज ऑल आई एम सेइंग, आई डिसाइडेड आई वांट टू बी वेजिटेरियन, सो आई एम गोइंग टू स्टिक टू इट, आई डोंट नो फॉर हाउ लॉन्ग। सुबह उठता हूँ 5:30, बिटवीन 5:30, हैव अ शावर इन द मॉर्निंग एंड देन आई मेडिटेट फॉर एन आवर। वीक डेज में भी सुबह टाइची भी करता हूँ एंड थर्ड से आई डू बिट ऑफ स्क्वाट्स एज वेल। माई ब्रेकफास्ट इज पॉरेज, हाफ अ बनाना, वाटर एंड समटाइम्स आई विल इंडल्ज इन अ टोस्ट एंड वॉच बिट ऑफ टी वी। देन आई वुड ऊपर जाके अपने ऑफिस में थोड़ा सा काम किया, उसके बाद जब मे बी 9:00, 10:00 होता है, आई गो टू डॉलीज and that's my wife's sandwich bar, pick up my lunch, use me normally salad and a roll or very basic things. Gali haan ji kya le bas tushi khana hai salad banao de, uske baad office jaata hu, lunch time jo salad hota hai that's what I eat. शाम को आफ्टर वर्क आई कम होम अप्रॉक्सीमेटली 5:30 बजे आता हूँ एंड माई मील इज इवनिंग मील इज अबाउट between 6:30 and 6:30. सब्जियां दे विच तेल वगैरह बहुत घट है, बटर बिल्कुल नहीं यूज करती ते मसाले वगैरह भी बहुत घट किए हुए ने, बिकॉज़ ओदे नाल चलन बड़ी हुंदी सी कि पता नहीं डायबिटीज दे टैबलेट खाने के उते स्टमक चलन बड़ी हुंदी है मसालियां दे नाल, ते बस ऐसा नहीं चीजा ते मीठा बहुत घट किया है, ना सी खा ना सामने पड़या पया होवे ते ना दिल करे सूजी दा खाण नु। Normally I'll have only one dish and with one chapati and plenty of salad. स्नैक्स तो रोटी इफ यू आस्क मी, दाल रोटी इज माई दाल एंड पीली दाल रोटी विद बिट ऑफ पिकल एंड अनियंस एंड प्लेंटी ऑफ सैलेड, दैट्स माई फेवरेट। आई रेगुलरली वॉक, हफ्ते में 3-4 दफ़ा लॉन्ग वॉक्स, वीकेंड लंबी वॉक हो जाती है, कभी 25 माइल हो जाते हैं, कभी 30 माइल भी हो जाते हैं। लास्ट 3-4 साल से ट्रैकिंग मैंने शुरू कर दी, I tracked the Everest base camp from Inverness to Aberdeen, Limerick and Galway, three peaks in Yorkshire Dales, Ecuador Mountains, Andes Mountains, Nepal bhi gaya pehle. I haven't given up walking, I still walk regularly. A healthy diet for people with diabetes should be the same for people without diabetes.
you see, jo hum khate hain healthy, they all, we should all have a healthy diet and live longer. You have to look after yourself. If you don't, no one else will. You control your diabetes, don't let diabetes control you. My friends say to me, oh God, I don't know how you do it, but I'm doing it. I don't know how I'm doing it, even I don't know myself, but I'm doing it. तो देखें मैं तो खुद उनके दोस्त पूछते हैं कि ये कैसे वो मैनेज कर रहे हैं, मैं तो खुद उनसे पूछूंगी और इनसे पूछूंगी कि ये इतना एक्सट्रीम जो उनके रिजीम है वो कैसे मैनेज कर रहे हैं. बल्दीश, वेल आई थिंक ऑब्वियसली सुजीत तो है, ही इज टेकन इट टू टोटल एक्सट्रीम एंड यस दैट्स ग्रेट, अगर इट सूट्स हिम और उनकी मोटिवेशन इज इनफ दैट्स फाइन. लेकिन आम लोगों की इतनी विल पावर नहीं होगी कि हम इतना की खाएं, इतने ही खाएं, यू नो दैट्स नॉट. आई मीन ही सेड दैट केयर ऑलमंड्स एंड दाल रोटी एंड हाफ अ बिस्किट, या दीज आर हिज स्नैक्स, या हाफ अ बनाना, हाफ अ बनाना. नो इट्स फाइन, आई सेड उनके लिए दिस इज वर्किंग एंड ही इज एबल टू परस्यू विद इट. लेकिन 99% जो हमारे व्यूअर्स हैं वो देख के बोलेंगे व्हाट्स द पॉइंट, कि इससे तो बेहतर है कि यू नो खाना पीना कैसे कैसे. सो इसलिए इट्स रियली इम्पोर्टेंट कि आपको बिल्कुल कोई चीज बंद नहीं करने की जरूरत. यू जस्ट हैव टू बी केयरफुल, दैट्स ऑल. और आप जैसे कहते हैं छोटे पोर्शन, छोटे पोर्शन, स्मॉल चेंजेस, देयर इज नो ड्रास्टिक चेंजेस. एंड यू नो उनका एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि जो डाइट्स होती हैं जिनको डायबिटीज भी है वो कोई स्पेशल डाइट नहीं है, वो बेसिकली इट्स अ जनरल हेल्थी ईटिंग जो हम सबको खानी चाहिए अगर डायबिटीज हो भी या ना भी. और जो सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो है स्ट्रेस. अब देखिए अगर आप कहेंगे ना कि भाई देखिए मैं सब कुछ खा रहा हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ, फिर भी मुझे ये हार्ट प्रॉब्लम हो रही, तो उसका आंसर है जी स्ट्रेस. ये बड़ा सिंपल सा ये सबको कवर करने वाली बात है. जो स्ट्रेस है उससे तो देखें बहुत फ्लक्चुएट करेंगे ना हमारे ग्लूकोज लेवल्स, और फिर उनसे ही डैमेज होगा, उसी से हमारी वेसल्स डैमेज होंगी, नर्व्स डैमेज होंगी, न्यूरोपैथीज होंगी, और जो वैस्कुलर कॉम्प्लिकेशंस हैं डायबिटीज की वो होंगी. तो ये मतलब देखें आप इससे तो हम डिनाई नहीं कर सकते कि स्ट्रेस तो हर घर में, हर जगह, हर इंडिविजुअल किसी न किसी लेवल पे होगी. किसी को काम की होगी, किसी को फैमिली की होगी, कोई हेल्थ की होगी. तो इसके स्ट्रेस मैनेजमेंट पे जो क्लिनिशियंस हैं या जो कार्डियोलॉजिस्ट हैं, यकीन करें हम आजकल बहुत एम्फसाइज करते हैं इस चीज पे. तो एक जरा हम कॉल ले लेते हैं. हेलो, सॉरी. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. माशाल्लाह आपका शो बहुत अच्छा है, मैं रेगुलर देखती हूँ. थैंक यू सो मच. डॉक्टर साहब से मेरा एक क्वेश्चन है कि मेरी एज भी मैं अर्ली 40 हूँ, तो मैंने अभी अपना चेकअप कराया. तो पहले डॉक्टर साहब ने, जीपी ने मेरा चेक किया, तो मेरी जो शुगर लेवल थी तो वो उसने बताई कि 52 है. तो फिर उन्होंने मेरा GTT टेस्ट किया, ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट जो होता है. तो मुझे सिम्टम लगते हैं थोड़े, जैसे रात को उठ के 2-3 दफा टॉयलेट जाना और ऐसे बहुत ज्यादा प्यास लगनी, और मैं ओवरवेट भी हूँ. तो मैं ये पूछना चाहती हूँ कि मुझे क्या करना चाहिए. उसने मैंने वीडियो तो देखी है जो साहब अपनी मेंटेन कर रहे हैं हेल्थ, लेकिन क्या ऐसा करना चाहिए कि डायबिटी को मैं मेंटेन कर सकूं? अच्छा, डायबिटीज कह रही है इनको 52 जो उन्होंने बताया. अब मुझे पता नहीं है क्योंकि मैंने अभी टेस्ट करवाया. अच्छा, जी, टेस्ट मैं, अच्छा. अभी आएगा, मतलब ये वेडनेसडे थर्सडे को तक डॉक्टर के पास आ जाएगा, तो फिर मुझे पता चल जाएगा. लेकिन मुझे सिम्टम लगते हैं, जैसे मैं 2-3 दफा बाथरूम जाती हूँ या मुझे प्यास लगती है. मैं एक्सरसाइज पहले बहुत वॉक करती थी, अब मेरी टांगों में प्रॉब्लम है, मैं ज्यादा वॉक नहीं कर सकती. लेकिन मेरा दिल बहुत चाहता है वॉक करने को, तो मैं कोशिश भी करती हूँ थोड़ी बहुत वॉक करने की. और फूड से भी मैं बहुत अपने आप को, मीठा बिल्कुल नहीं खाती, लेकिन ऑब्वियसली स्ट्रेस तो होता है लाइफ में थोड़ा बहुत. अच्छा, आपने कहा ऐसा करना चाहिए. जी. आपने कहा कि टांगों में आपके दर्द है, आपके घुटनों में दर्द है या टांगों में दर्द है आपके? मुझे ना अपने घुटनों में दर्द है, जैसे टांगों में ज्यादा स्टेप्स नहीं कर सकती, ज्यादा लॉन्ग वॉक नहीं कर सकती. थोड़ी सी वॉक करती हूँ तो मुझे दर्द होता है और मैं बैठ जाती हूँ. जी अनी, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का. और ये जो आप जो सारा कुछ डिस्क्राइब कर रही, इसको हम प्री डायबिटीज भी कह सकते हैं, कि डायबिटीज से पहले वाला फेज
तो आपका बिल्कुल रेलेवेंट क्वेश्चन है और आपने बिल्कुल जो है राइट टाइम पे हमें कॉल किया है कि हम इसको थोड़ा सा एक्सपेंड कर सकें अपने बाकी व्यूअर्स के लिए भी, कि जितने आपके सिम्टम्स हैं वो बिल्कुल टिपिकल सिम्टम्स हैं लेकिन अभी तक वो जाहिर नहीं हुए हैं. आपके जो लेवल्स हैं ब्लड लेवल्स, उसमें ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट भी शायद आपका, मेरा ख्याल आपने उसके रिजल्ट हमारे साथ शेयर नहीं किए, लेकिन मुझे लगता है ऐसे ही है कि आप टूवर्ड्स डायबिटीज़ जा रही हैं जो सिम्टम्स आप बता रही. लेकिन देखिए, अगर बार बार जो यूरिनेशन वाली प्रॉब्लम है उसमें कई दफ़ा यूरिनरी इन्फेक्शन भी हो सकती है, तो वो आप ज़रूर क्लियर कर लें. प्यास लगना कोई बड़ी बात नहीं है, अगर कोई स्पाइसी फूड खा लिया या कुछ कर लिया तो प्यास भी लग सकती. लेकिन मैं थोड़ा सा आपको दूसरा एंगल भी दे रहा हूँ कि बिल्कुल अब डर भी नहीं जाना कि शायद अब डायबिटीज़ आ गई भाई, अब तो उसने दरवाज़ा नॉक कर दिया हमारा आके, तो अब क्या करना है, उसको वेलकम करना है या उसको भगाना है यहाँ से. तो उसको भगाना है हमने डेफिनेटली, तो डायबिटीज़ को तो वेलकम बिल्कुल नहीं करना किसी ने भी. तो उसके लिए फिर हमें यही करना पड़ेगा कि बहुत ज़्यादा लाइफस्टाइल में चेंजेस लानी पड़ेंगी, और आप वो लेके आ भी रही हैं, लेकिन आपकी जो टोन है, जो आप जिस तरह बात कर रही हैं, वो उसमें थोड़े से आपको एंथुजियाज्म की कमी लगती है. तो आपको देखें इस पर थोड़ा सा वो डिप्रेशन का तो बहुत बड़ा लफ्ज़ है, ये इंग्लिश का मुझे पसंद नहीं है. अपने पेशेंट्स को मैं यही कहता हूँ, ये डिप्रेशन से तो बिल्कुल, इसको तो डिक्शनरी से वैसे ही हमें निकाल देना चाहिए, क्योंकि लोगों को एक ये हर एक कह देता है कि मैं डिप्रेस हूँ, ये मैं कहता हूँ नहीं, आप नहीं हैं, आप थोड़े से वरीड हैं. तो आप प्लीज उस एंग्जाइटीज में ना आइए. और जो डाइट की सारी बात है, तो हार्ट यूके की वेबसाइट पे हमारी बेइंतहा हमने रेसिपीज, एशियन सॉप्स और उसकी बाकी किस तरह आप वो कर सकते हैं, वो बल्दीश वहाँ पे होती हैं और बहुत सारे लोग इनको कॉल करके इनसे एडवाइस लेते हैं. तो वो तो आप, आपके लिए इंडिविजुअल जो हम कर सकते हैं, टेलर कर सकते हैं उस चीज़ को, वो आपको उसकी हेल्प मिलेगी. लेकिन ओवरऑल बाकी व्यूअर्स के लिए, और जो घुटनों की आपने बात की, वो देखें अगर ओवरवेट कोई होगा तो वो जॉइंट्स, जो वेट बेयरिंग जॉइंट्स हैं, आपने बताया कि आपका वेट इज फाइन, सो दैट्स नॉट एन इशू. नहीं, इनका वेट थोड़ा सा ओवरवेट, थोड़ा सा. अच्छा, ओके. सो पहली बात, ऑब्वियसली वेट रिडक्शन इज इम्पोर्टेंट, लेकिन डायबिटीज के लिए, अगर डायबिटीज है, अगर ना भी है, टू प्रिवेंट इट, हमारी जो डाइट है, इट नीड्स टू बी वेरी मच हायर इन फाइबर. जो फाइबर रिच फूड होते हैं, दे हेल्प कट डाउन द एब्जॉर्प्शन ऑफ जो ग्लूकोज हमारी सिस्टम में होता है. सो इसलिए होल मील आटा, अगर रोटी खाते हैं, होल मील सीरियल्स, ब्राउन नहीं, होल मील, क्योंकि ब्राउन और होल मील लोगों को अंदाजा, जो भी चीज होल ग्रेन होती है, दैट्स मच बेटर. एंड ऑब्वियसली हमारे घरों में, हमारे एशियन घरों में तो दाल ऑलवेज बनती है, छोले, राजमा, ऐसी चीजें, दे आर वेरी गुड. कई लोग दाल नहीं खाते, क्योंकि वो जिन जिनको डायबिटीज होती है ना, मेरी क्लिनिक में काफी आते हैं, नहीं मैं माँ दी दाल नहीं खाती क्योंकि उसमें शुगर होती है, ऐसे कॉमेंट्स आते हैं. हर एक जो दाल है उसमें शुगर होगी, नेचुरल शुगर, लेकिन उसके साथ फाइबर बहुत ही होती है, तो इसलिए दाल शुड नॉट बी स्टॉप्ड. कोई भी दाल आप ले लें, इट्स वेरी गुड हमारे, अगर डायबिटीज भी है, अगर ना भी, हमारे हार्ट के लिए सॉल्युबल फाइबर जो है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. और जो फैट है, फैट इनटेक, वेदर ओवरवेट और नॉट, जिनको डायबिटीज है, हमारा जो ओवरऑल फैट इनटेक वो कम होना चाहिए, बिकॉज ऑफ द लिंक ऑफ डायबिटीज एंड हार्ट डिजीज. सो इट्स जनरली हाई fiber, low fat, plenty of fruit and vegetables. और exercise के लिए वो क्या करें, जैसे briefly जरा. Yeah, exercise मैं ये कहूँगी कि अगर आप बहुत घुटनों में नहीं जा सकते, water bearing exercise, जैसे swimming हो, जो stationary bicycles होते हैं, उसमें भी आपका वजन जो है, it's not all going on your knees, so that's pretty good as well. Anything जो आपकी heart rate थोड़ी सी ज्यादा बढ़ा दे, yeah, that's the main aspect. नहीं, और जैसे आपने कहा कि swimming नहीं भी अगर आपको आती हो, बहुत सी ladies ये कहती है हमें आती नहीं तो हम क्या करें, लेकिन उसमें आप सिर्फ पकड़ के वो जो उसका जो वो होते हैं सपोर्ट्स होते हैं, सपोर्ट्स होते हैं, अगर उनको पकड़ के अगर आप उसमें टांगे भी मारते रहे पानी में, तो आई थिंक दैट्स काइंड ऑफ एक्सरसाइज. एंड आल्सो ये बोलती थे कि दे कांट, शी कांट वॉक वेरी फार, डजंट मैटर. जो हार्ट की बेनिफिट है, शुगर की बेनिफिट है, स्मॉल 10 मिनट स्लॉट्स इज एब्सोल्युटली फाइन. अगर आप आधा घंटा कर सकते हैं, लगातार नहीं कर सकते, 10 minutes times 3 times, you've done your 30 minutes. और आपकी encouragement के लिए, कि देखें, आपने कम से कम ये देखें, aware हैं,
जो सबसे इम्पोर्टेंट बात पॉजिटिव बात है इनके टेलीफोन कॉल में कि शी इज अवेयर ऑफ द फैक्ट कि वो डायबिटिक होना नहीं बंद और उसका ख्याल करना चाह रही हैं और उन्होंने हमें फोन किया. थैंक यू सो मच. और हम यही कहेंगे कि अपने और व्यूअर्स से भी कि आप भी हमें इसी तरह फोन कीजिए अगले सेगमेंट में. तो आपसे जो भी बात आप कर सकते हैं टेलीफोन नंबर आपको मालूम है. अगर कोई भी इस तरह का जो क्वेश्चन है वो आप जरूर कर सकते हैं बट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक. Wellness.